वालेकुम गाइस, की हाल चाल है? उम्मीद करनी है तुसी सारे खैर खैरियत नाल होवोगे। मैं ताड़ी अपनी नीलम मरक उर्फ बसंती, मेरे नाल खलोते ने मैडम छन्नो, मेरे नाल खलोते ने चाचा हेलीकॉप्टर, मैडम रोशनी। अच्छा असी आए शहर शेरगढ़ बाबे दाऊद बंदगी किरमानी सरकार के मेले ते उनकी खुशी च अज असी ढोल वाले दे नाल ढोल वाले लगे ते माल पान लगे हैं। मैडम छन्नो तुसी कुछ कहना चाहोगे? बस ठीक है, तुसी धमाल शुरू करो। ओके हो गया जी, चलो चाचा जी वो जाओ।